दोस्तों आप देख सकते हैं ये लीवो गाड़ी है। इसकी हम ब्लॉक किट चेंज कर रहे हैं। इसका 3 बार इंजन रिपेयर हो चुका है। देखिए आप मेरे पास ओरिजिनल ब्लॉक किट है। ये ओरिजिनल ब्लॉक किट हम डालते हैं। आप देख सकते हैं ब्लॉक किट अपने पास ओरिजिनल है। और आप मेरे सभी मिस्त्री भाइयों से निवेदन है, कस्टमर पैसा खुश होकर देता है तो काम आप बिल्कुल संतुष्टि से खुश होकर किया करें। बहुत